आप उर्दू ख़बरें देख रहे हैं। हैग में सालसी की मुस्तकिल अदालत पी ने जुमेरात को दरियाए सिंध के तास में पानी के इस्तेमाल पर पाकिस्तान की जानब से शुरू किए गए तरीक़ाकार पर भारत के एतराज़ा को मुस्रद करते हुए इस तरीक़ाकार को दोबारा खोल दिया जो कई सालों से मसदूद था पीसीए ने पाकिस्तान के केस का ऐलान किया बैन अल्कामी अदालत के पास हिंदुस्तान की तरफ़ से किशन गंगा और रुतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट्स के डिज़ाइन में तब्दीलियों के तनाज़ तयन करने की अहलियत है दोनों ममालिक मुश्तरक दरियाए सिंध और उसकी मुआवन नदियों पर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्राजेक्ट्स पर कई दहाइयों से बहस कर रहे हैं पाकिस्तान ने शिकायत की है कि भारत के मनसूबाबंद हाइड्रो पावर डैम दरिया पर बहाव को कम कर देंगे जिससे इसकी अस्सी फ़ीसद की जाती है ये तनाज़ा पाकिस्तान की तरफ़ से दरियाए जहलम पर 330 मेगावाट के किशन गंगा प्रोजेक्ट की तामीर और भारत के गैर कानूनी तौर पर मकबूज़ा जम्मू व कश्मीर में दरियाए चनाब पर 850 सौ पचास एमडब्ल्यू हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट की तामीर पर पाकिस्तान के ख़दशात से मुतल है तनाज़ा को हल करने के लिए पाकिस्तान ने दो हज़ार सोलह में पीसीए सालसी की कार्रवाई के ज़रिए हल तलब किया जिससे भारत ने दरख्वास्त की आलमी बैंक एक हज़ार नौ सौ इकसठ के इंडस वाटर ट्रिटी की शराइ के तहत एक गैर जानबदार माहिर का तकरे इस्लामाबाद दो हज़ार छः में किशनगंगा प्राजेक्ट और दो हज़ार बारह में रुतले प्राजेक्ट पर मुस्तक़िल इंडस वाटर कमीशन के पास हुकूमत से हुकूमती सतह पर तनाज़ा के हल के लिए अपने तहफ़ात का इजहार करने के बाद पीसीए के पास गया था भारत ने अदालत की अहलियत पर सवाल उठाते हुए हैग की अदालत की कार्रवाई का बायकआउट किया मुतफ़ा फ़ैसले में जो फ्रीकैन पर पाबंद है और अपील के बग़ैर अदालत ने हिंदुस्तान की तरफ से उठाए गए हर एतराज़ को मुस्तरद कर दिया और ये तय किया कि अदालत पाकिस्तान की सालसी की दरख्वास्त में दर्ज तनाजात पर गौर करने और उनका तयन करने की मजाज है एक बयान में कहा उसने इस बारे में कोई तफसीत नहीं बताएं कि केस कब और कैसे जारी रहेगा लेकिन मजीद कहा कि ये दो तरफा की तशरी और इतलाक़ खास तौर पर हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्राजेक्ट्स पर शिक्कों के साथ साथ तनाजा के हल के इदारों के माजी के फैसलों के कानूनी असर पर तोज्जो देगा मुआहदा भारत का कहना है कि इसके किशन गंगा और रुतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक मनसूबों की तमीर की इजाजत मुयदे के तहत है माहदा तनाजा के हल के लिए दो फोरम फ्राहम करता है पी सी ए जो कानूनी तकनीकी और निज़ामी मसाइल को हल करता है और गैर जानिबदार माहिर जो सिर्फ तकनीकी मसाई को हल करता है पाकिस्तान ने पी के क्याम की दरख्वास्त की क्योंकि कानूनी तशरी की जरूरत के निजामती सवाल हैं इसके जवाब में भारत ने एक गैर जानिबदार माहिर की तकररी के लिए अपनी ताखीर से दरखास्त के जरिए तनाजात के हल के रस्मी अमल का मुतालबा किया एक बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान की तरफ़ से उठाए गए तनाज़ा के हल के लिए ताख़ीर से दरखास्त जमा कराना भारत की खसूसियत की बदनीति का मुज़ाहरा दो मुतवाज़ी अमल से मुतजाद नतज के खौफ़ से 12 दिसंबर 2016 को वर्ल्ड बैंक ने पीसीए के क़याम और गैर जानबदार माहिर की तकर्री के अमल को मुत्ल कर दिया दोनों ममालिक को एक फ़ोरम पर मुज़रा और इत्तफ़ाक़ करने की दावत दी पाकिस्तान और भारत बाहमी तौर पर काबिल क़बूल फ़ोरम और वर्ल्ड बैंक पर मुतफ़ न हो सके छह साल बाद जिसके दौरान भारत ने किशन गंगा प्रोजेक्ट की तामीर मुकम्मल की बिलाखिर मुअली उठाकर पीसीए सी तश्कील दिया और एक गैर जानेबदार माहिर का तकर किया पीसीए में पाकिस्तान की नुमाइंदगी बैन अल्कामी माहरीन की एक टीम ने की जिसमें अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान की एक टीम ने मदद की बशमूल एडवोकेट जोहेर वहीद और एडवोकेट लेना निश्तर बैरिस्टर अहमद इरफ़ान असलम ने पीसीए में पाकिस्तान के एजेंट के तौर पर काम किया दरी असना पाकिस्तान भारत आबी तनाज़ा की समात के लिए दी हैड में सालसी की अदालत की एहलीत से मुतल मीडिया के सवाल का जवाब देते हुए दफ़्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा हुकूमत पाकिस्तान को सालसी की अदालत का अवार्ड मिल रहा है किशन गंगा और रुतले हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स से मुतल पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाज़ात पर काबिलियत और आगे बढ़ने का रास्ता और सिंध तास मुआहदे की तशरी और इतलाक़ के वसी तर सवाल उन्होंने मज़ीद कहा कि अदालत ने इसकी अहलियत को बरकरार रखा था इस बात का तयन करते हुए कि अब वो तनाजा के मसाइल को हल करने के लिए आगे बढ़ेगी उन्होंने कहा कि सिंध तास तासुदा पाकिस्तान और भारत के दरमियान पानी की तकसीम का एक बुनियादी माहदा है पाकिस्तान तनाज़ा के हल के तरीक़ाकार समेत मुआदे के नफाज के लिए पूरी तरह प्रज़्म है हमें उम्मीद है कि हिंदुस्तान भी इस मुआहदे पर नेक नीति से अमल दरामद करेगा मजीद देखने के लिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें शुक्रिया